Very good morning, everyone. Everyone, as we know that we have completed our Punjabi syllabus 2 for PT1 session. Okay, for PT1 के लिए हमने जो Punjabi का syllabus था, we have completed that, and we people are going to revise that syllabus. Okay, अब हम उसको revise करने वाले हैं. So students, first of all, we are going to revise Varanmala. What we are going to revise? We are going to revise Varanmala. So everyone, you people have to write down Varanmala on your notebook. ठीक है, और in between ma'am किसी भी student को unmute करके कुछ पूछ सकते हैं. Okay, so here बेटा lower your hand. आप अपना hand lower करिए. Keep your hand down. So here Ajuni Kaur is there. Ajuni, you unmute yourself. Ajuni, unmute. Ajuni, no response is there. Okay. Manraj Singh, unmute yourself. Who is that child? Kaun bola abhi? Manraj? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ajuni, you just wait a minute, beta. Manraj, now speak the Varanmala. First line आप बोलोगे. पूरा, एड़ा, पीड़ी, सस्सा, हाहा. Very good. Stop here. Very good, Manraj. Now, Ajuni, you speak the second line. Ajuni, speak the second line, beta. Unmute. Ajuni, now you are not speaking again. You have missed your turn. Okay. Why you are so slow, beta? Late kyun bol rahe ho aap? Okay, that's great. Okay, ma'am. Okay, fine. Okay. So that's great, Ajuni. Now it's turn of Manisha Obray. Yes, beta. Read the third row, third line जो है आप उसको read करोगे. Good morning, ma'am. Good morning, beta. चचा. बेटे ma'am, mama की ओर नहीं देखोगे. Look at the screen. यहाँ पे देखो बेटे. चचा. चचा. जी. So what's your name, beta? Your name is Manisha? No, ma'am, Asirav Roy. Okay, beta. Now you have to do practice of these Varanmala letters, okay? Aap beech beech pe confuse ho rahe ho. So keep yourself mute. Aryan Singh, unmute yourself. Aryan Singh. Aryan Singh. Yes, ma'am. Ji, beta. Speak the Varanmala letter again. Ude se leke aapne haahe tak bolna hai. Uda, ara, eri, sasa, haha. Very good. Can you tell me the picture of Uda? Ude ki picture kya hoti hai? Uda oot. Very good. And Ada? Amber. Very good. Aur bhi hoti hai Ada ki picture? Idiot. Okay. Next, Sasa. Sasa sap. Okay. Haha. Haha hati. Okay, very good. That's great, Aryan. Okay, keep yourself mute. Now, Manmeet Kumar. Manmeet Kumar, unmute karo, beta. Yes, ma'am. Now, read the second line. Kakke se leke nanga tak aap bologe. Aur uski picture bhi bologe saath. Papa kar. Okay. Papa kar. Sasa.
कमला नंगा खाली। ओके बेटा वेरी गुड मनमीत, आपने अच्छा तो बोला है, बट एक चीज मैम आपको करेक्ट करना चाहेंगे कि आपने जब भी बोलना है ना बहुत ज्यादा लिंगर ऑन स्ट्रेच करके नहीं बोलना है, कक्का कार ऐसे नहीं बोलना। ओके स्मार्टली बोलोगे कक्का कार, खक्का खम, गग्गा गमला, कग्गा कड़ी, मंगा खाली। ओके सिंगिंग टोन में नहीं बोलना आपने। ओके ओके नाउ मनमीत, आफ्टर मनमीत वंशिका शर्मा, अनम्यूट योरसेल्फ वंशिका शर्मा। Now you have to read the third line, बेटे। Yes, third line बोलनी है, साथ में pictures भी बोलनी है। चचा चम्मच। Okay। चचा छतरी। जजा जाज। चचा चंडा। नैया खाली। It's नैया नहीं है, ये यैया है। यैया, यैया से यैया खाली। Okay? It's यैया खाली। Very good, वंशिका। Very good, well done. So students, let's move towards the next activity. So I hope you all have done ude se leke yahan tak aapne likh liya hai. Write down in the chat box if you have done this on your notebook. Write down your consent to me that you have done. No, Amninder, why you haven't done beta? वंशिका ओके बेटा आई टोल्ड यू टू राइट डाउन वर्णमाला उड़े से लेके यहीं तक आपने अपनी नोटबुक पे लिखना है और कुछ बच्चों से मैम जब बात कर रहे हैं दे विल स्पीक ना, सारे बच्चे एकदम से पार्टिसिपेट नहीं ना कर सकते तो बाकी स्टूडेंट्स ने ऐसे थोड़ा बैठे हैं ना, उन्होंने अपना वर्क अपनी नोटबुक पे करना है तो तभी तो मैम ने बोला था ना आपको कि आपने वर्णमाला लिखनी है उड़े से लेके यहीं तक। ओके जिन्होंने नहीं लिखी दे विल कंप्लीटेड। ओके so let's move towards the next activity that is one khakha khargosh is there. ठीक है यहाँ पे एक खक्खा खरगोश बैठा हुआ है। ठीक है वो जो खरगोश है ना, अब हमने उनकी एक्टिविटी क्या है मेक अ पाथ, हमने इसके लिए एक रास्ता बनाना है। ठीक है मेक अ पाथ एक रास्ता बनाना है। द खरगोश इज हंग्री, यहाँ पे जो खरगोश है वो बहुत ही भूखा है। ठीक है उसको भूख लगी, उसने अपना ब्रेकफास्ट भी नहीं किया अभी तक। So help him get to the गाजर, आपने उसकी हेल्प करनी है ताकि वो गाजर के पास पहुंच सके, क्योंकि वो गाजर खाता है ना, गग्गा गाजर खाता है, खक्खा खरगोश गग्गा गाजर खाता है। तो यूज पाथ, हमने पाथ कौन सा यूज करना है, नंगा तक का पार्ट यूज करना है। यस बेटे बोलो मैम, हमने इसको लिखना भी है। नहीं बेटे आप लिख नहीं पाओगे, कैसे लिखोगे, अगर आप कर सकते हो क्विकली आप कर भी सकते हो, आप बस पाथ नोट डाउन करो आप। ठीक है आपने सारा कुछ नहीं करना, आप बस पाथ नोट डाउन करो उड़े से लेके नंगा तक का पार्ट। ठीक है तो अभी मैम अरमान सिंह, अरमान सिंह अनम्यूट योरसेल्फ बेटा, अरमान आप अनम्यूट करिए। यस मैम। जी अरमान ये जो अरमान ये डिस्टरबेंस क्यों हो रही है, अच्छा ये खरगोश कहाँ पे है, कौन से लेटर पे है, ये कौन सा लेटर जहाँ पे मैम का कर्सर है, उड़ा, उड़े के बाद वो कहाँ पे चला गया, एड़ा। मैम उड़ा से लेके नंगा तक लिखना है। हाँ जी बेटे पाथ तो तभी बनेगा ना, आप अपनी नोटबुक पे लिखोगे, अगर आपने ये वर्क वैसे करना है तो आप इसका अगर चाहते हो तो मैम शेयर कर देंगे, वैसे इसकी जरूरत नहीं है, बस आपको ये एक्टिविटी ये है कि आपने उड़े से लेके नंगा तक की फॉर्मेशन जो है वर्णमाला है वो लिखनी है। ठीक है बट यहाँ पे कुछ जो लेटर वर्णमाला के लेटर दिए हुए हैं जो रेंडमली है और कुछ लेटर ऐसे हैं जो आपने अभी सीखे नहीं है। ठीक है अब आपने उन लेटर्स की पहचान करनी है उड़े से लेके नंगा तक सीक्वेंस में। ठीक है अरमान अब आप बताइए वो उड़े से एडे पे गया, एडे के बाद वो ईडी पे गया, ईडी के बाद कहाँ जाएगा, सस्सा। वेरी गुड ओके म्यूट योरसेल्फ अरमान। नाउ मनराज, मनराज आपकी टर्न आ गई थी, मनराज रहने दो आप। अभिमान, अभिमान अनम्यूट करिए,
आपका वीडियो भी ऑन नहीं है अभिमान। यस बेटा, अभी हमें बता दिया था कि सस्से पे जाना है, ईडी के बाद सस्से पे जाना है। सस्से के बाद कहाँ जाना है? दो खरगोश बाज कहाँ पे जाएगा? हाहे पे जाएगा। वेरी गुड ओके ओके ओके। नाउ मनकीरत, मनकीरत अनम्यूट करिए बेटा। मनकीरत बेटे हाहे के बाद कहाँ जाएगा? हाहे के बाद कहाँ जाएगा? जी बेटा, हाहे के बाद कहाँ जाएगा? आपकी आवाज नहीं आई, ब्रेक हो रही है। मनीषा ओब्राय बेटा म्यूट करिए अपने आप को। जी बेटा मनकीरत जल्दी से बोलिए, हाहे के बाद कहाँ जाएगा वो? यस कक्का, हाहे के बाद वो कक्के पे जाएगा। वेरी गुड। नाउ अमन संधू अनम्यूट करिए बेटा। अमन संधू मैम। यस मैम। अमन अब आप बताइए, कक्के के बाद खरगोश कहाँ पे जाएगा गाजर लेने के लिए? बोलो बेटा कौन सा? कक्के के बाद गाजर लेने के लिए खरगोश कहाँ पे जाएगा? कक्के के बाद कहाँ जाएगा? मैम खक्के में। हाँ यस गुड, कक्के के बाद वो खक्के पे जाएगा। ठीक है, खक्के लेटर पे चले जाए। ठीक है ओके। नाउ आशिनी अरोही अनम्यूट योरसेल्फ। आशिनी अरोही जी बेटा, खक्के के बाद कहाँ जाएगा खरगोश? खक्के के बाद कहाँ जाएगा बेटे गाजर लेने के लिए? वेरी गुड, गग्गा। खक्के के बाद वो जाएगा गग्गे के पास। नाउ अवनी, अवनी अनम्यूट योरसेल्फ। अवनी यस मैम। यस अवनी, गग्गे के बाद कहाँ चला जाएगा वो? गग्गे लेटर के बाद कौन से लेटर पे जाएगा? जी बोलो बेटे। कक्का। नो, कक्के के पे तो वो पहले ही चला गया, कक्के के बाद वो तो खक्के पे गया था। यस, कक्के के बाद गग्गा और गग्गे के बाद वो जाएगा कग्गा। कग्गा वेरी गुड। नाउ एक नूर, एक नूर अनम्यूट योरसेल्फ। एक नूर, गग्गे के बाद वो कहाँ पे जाएगा? नैया। नैया नहीं होता, ये नंगा होता है। इट्स नंगा, नंगा। ओके वेरी गुड, वेल डन। आप सबने तो हेल्प कर दी खरगोश की, है ना, कि खरगोश गाजर पे पहुंच जाए। तो अभी देखते हैं ये कौन सा रास्ता हुआ। यस, उड़ा एड़ा ईड़ी सस्सा हाहा कक्का खक्का गग्गा और गग्गे के बाद सीधी रो में चला जाएगा कग्गा और इट्स नंगा। ये आपको एक्टिविटी मैम ने क्यों करवाई है? ताकि आपको उड़े से लेके नंगे तक के जो लेटर्स हैं आपको वो बोलने भी आए और आपको वो लिखना भी आए। ठीक है, और आपने ये याद रखना है वर्णमाला की वन रो में फाइव लेटर्स। ठीक है, वर्णमाला की एक लाइन में फाइव लेटर्स लिखने हैं हमने। ठीक है, और सिक्स वाला मीन्स नेक्स्ट लेटर आप नेक्स्ट लाइन में लिखोगे। ओके, सो लेट्स मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट एक्टिविटी एंड दैट इज आफ्टर बिफोर एंड बिटवीन। ऑल स्टूडेंट्स विल डू दिस एक्टिविटी ऑन देयर नोटबुक्स। सब अपनी अपनी नोटबुक पे करेंगे। हरी अप, आई एम गोइंग टू गिव यू वन मिनट। जल्दी से अपने मम्मा को बोलो जो आपको असिस्ट कर रहा है, या तो वो जल्दी से हेडिंग लिख दे आपके लिए, ये 1 2 3 4 लिख दे। ठीक है, और नहीं तो आप भी अपने आप लिख सकते हो जल्दी से, है ना। और आपने अपने पेरेंट्स की बिल्कुल हेल्प नहीं लेनी है ये वाला वर्क करते हुए। ठीक है,
तो अभी मैम आपको नियर अबाउट लेते हैं. यस बेटा मैम, नोटबुक में करना है ये. हाँ जी हाँ जी बेटे, नोटबुक पे करिए, फिर हम अभी क्या कहते हैं रिवाइज करेंगे, फिर आप आंसर्स जो है क्रॉस चेक करोगे. ठीक है, और अभी राजदीप मैम ने अटेंडेंस लिंक शेयर कर दिया है, यू कैन फिल द अटेंडेंस. ओके, अटेंडेंस लिंक मैम ने शेयर कर दिया है. ऑल आर रिक्वेस्टेड टू फिल द अटेंडेंस ऑल्सो. गंजोत म्यूट करिए अपने आप को बेटा. म्यूट करो बेटा, म्यूट म्यूट करिए, म्यूट आपको बेटे म्यूट करने के लिए बोल रहा है. ओके, सो आई होप यू हैव स्टार्टेड योर वर्क. आपने अपना ये वर्क करना स्टार्ट कर दिया. लेट्स हैव अ टर्न ऑफ. अच्छा, के लेटर से स्टार्ट करते हैं. अच्छा, के लेटर की मैथ्स में बेटे जरूरी नहीं है कि आपकी डेली टर्न नहीं आ रही है. मींस आप कहीं पे तो आपकी टर्न आ रही है ना, कभी आपकी मैथ्स में टर्न आ जाती है, कभी आपकी ईवीएस में आ जाती है, कभी आपकी इंग्लिश में आ जाती है, कभी आपकी पंजाबी में आ जाती है. तो ऐसा नहीं है कि आपकी टर्न नहीं आती है ना. आई कैन रीड इट फ्रॉम द चैट बॉक्स दैट मैम मेरी टर्न ही नहीं आती है. ठीक है, ऐसा तो कुछ नहीं है कि आपकी टर्न नहीं आती. तो अभी हम पीछे से ही स्टार्ट करते हैं. ठीक है, यश दुग्गल, यश दुग्गल बेटा अनम्यूट करिए अपने आप को. यश दुग्गल अनम्यूट योरसेल्फ. यस मैम. यस बेटा, नाउ यू हैव टू सॉल्व द फर्स्ट वन. फर्स्ट क्या लिखा हुआ है मैम ने? उड़ा. अच्छा, उड़े का कौन सा लेटर लिखना है? आफ्टर लिखना है, बिफोर लिखना है, कि बिटवीन वाला लिखना है? आफ्टर. आफ्टर, तो आप बताइए फिर उड़े के बाद क्या आता है? वेरी गुड, दैट्स ग्रेट. अभी आपने अपनी नोटबुक पे लिख लिया हुआ है एड़ा? यश, आपने अपनी नोटबुक पे लिखा है एड़ा? यस. ओके, अभी मैम बाद में आंसर्स शेयर करेंगे, तब आप चेक करना कि आपने एड़ा वैसे ही लिखा है. ठीक है, नाउ विवान गुप्ता. विवान गुप्ता अनम्यूट योरसेल्फ. विवान अनम्यूट योरसेल्फ. विवान. यस मैम. जी बेटा, नाउ सॉल्व द सेकंड वन. सेकंड वन पहले रीड करिए. कैसे रीड करोगे आप? ये तो खखा है ही नहीं है. दिस इज खखा. बेटे इट्स कक्का, फिर डैश, फिर गग्गा, है ना? कक्का और गग्गे के बीच में बिटवीन वाला लेटर लिखना है. कौन सा है लेटर? यस यस यस, इट्स कक्का. विवान यू आर राइट, बट आप थोड़ा सा बीच में मुझे लगता कंफ्यूज सा हो गए थे बोलने में, है ना? इट्स कक्का, कक्का एंड गग्गा. वेरी गुड विवान. ओके, नाउ विहान तनेजा इज देयर. विहान तनेजा अनम्यूट करिए बेटा. जी बेटा राइट द, नाउ यू हैव टू रीड द थर्ड वन. थर्ड रीड करिए. जज्जा डैश जज्जा डैश यही. अब क्या आएगा? यू हैव टू राइट डाउन द लेटर. यस इट्स जज्जा. इट्स जज्जा, वेरी गुड, जज्जा आएगा. नाउ सुनाक्षी गुलाटी. सुनाक्षी, सुनाक्षी गुलाटी अनम्यूट योरसेल्फ बेटा. सुनाक्षी नो रिस्पॉन्स इज देयर. आपका वीडियो भी ऑफ है, मीन्स यू आर नॉट इन फ्रंट ऑफ द मोबाइल, है ना? कैमरे के सामने हो ही नहीं आप. ओके श्लोक गुप्ता, कहाँ गए थे? यस मैम, गए थे. यू आर सुनाक्षी? यस मैम.
Okay, Sonakshi, solve the fourth one. Chacha. Dash chacha. Chache ka before likhna hai ki after likhna hai? Before. Before. Kya bola tha abhi aapne answer? Chacha. Chacha. It's chacha. Very good, Sonakshi. Okay. Mute yourself. Now, Shlok, you unmute yourself. Yes, ma'am. Shlok, ab aap jaldi se read kar do. And baki sab students kya karenge? Apne answers ko cross check karo ki aapne right likha hai. Theek hai? Jo aapne adda banaya hai, wo right hai ki wrong hai? Ab jaldi se read kar diyejiye. Number one kya hai? Uda adda. Okay. Aur uske baad number two pe? Kaka, kaka, kaka. Okay, next number three. Jaja, jaja, yaya. Yes, and number four. Chacha, chacha. Very good. That's great. Very good. You have read it very nicely. Okay, Shlok, mute kariye apne aapko. So let's see what is the next activity. It's okay. I will. Ask from Sahajpal Singh. Sahajpal, unmute kariye beta. Sahajpal. Ma'am, ye pictures banani nahi aati. Nahi bete, nahi aapne banani nahi hai. Isko nahi karoge, isko just aise aap iska letter likhoge. Theek hai, number one, number two dal ke apni notebook pe aise letter likh lo. Aapne ye pictures nahi banani, okay? Sahaj beta, aapko maine bola. पहले आप हेडिंग रीड करिए. हेडिंग क्या है? हेडिंग बेटा लिसन. रिकॉग्नाइज द पिक्चर्स. यस, वेरी गुड. रिकॉग्नाइज द पिक्चर्स. बेटा सॉल्व करने से पहले मैम की इंस्ट्रक्शंस को सुना करो, ठीक है? कि मैम क्या कह रही. मैम जी. बेटा मैम जी, ये नोटबुक में लिखना है? नहीं बेटा, नोटबुक पे आपको पिक्चर्स बनाने की जरूरत नहीं है. नोटबुक पे सिंपल आप नंबर वन डाल के पिक्चर को रेकोगनाइज जैसे आप करोगे उसका लेटर लिख देना आप, ठीक है? आपने पिक्चर नहीं बनानी, नंबर वन नंबर टू डाल के करो. ओके, इट्स वेरी डिफिकल्ट. डिफिकल्ट है मैम ने तभी ये डिफिकल्ट पिक्चर्स ली है. ओके, नाउ समायरा शर्मा. समायरा शर्मा. यस मैम. Smaira, recognize the first picture. क्या है first picture? चरखा. It's चरखा. Where I have written चच्चा letter. अब three letter आपको confuse करने के लिए डालने ना यहाँ पे. Where is चच्चा? कौन सी place पे है चच्चा? Third. Third? No, it's wrong. Third place पे तो जच्चा है. Yes, यहाँ पे मैम का कर्सर है. Yes, very good. Right, it's right. ये सेकंड नंबर पे जो है वो चच्चा है. ओके, सीरत, अनम्यूट योरसेल्फ. सीरत. यस मैम. व्हिच पिक्चर इज दिस बेटा? ये कौन सी पिक्चर है? जज्जा. ये जज्जा नहीं बेटे, पिक्चर क्या है? ये दो बच्चे क्यों बोल रहे हैं? आई हैव गिवन टर्न टू सीरत. ओनली सीरत विल स्पीक. सीरत, पहले ये पिक्चर को पहचानो, रेकोगनाइज करो क्या है ये. क्या बोलते हैं इस पिक्चर को? जुत्ती. यस, इट्स जुत्ती. तो जुत्ती कौन से लेटर से स्टार्ट हो रही है? जज्जा. जी, जज्जा, जुत्ती, जज्जे लेटर से स्टार्ट हो रही है. और जज्जा कहाँ पे लिखा हुआ है? नंबर टू प्लेस पे. सो हियर यू कैन चेक द आंसर कि आपने चच्चा चरखा चच्चा ऐसे लिखा है जो रेड कलर से मैम ने लिखा हुआ है, और नेक्स्ट जज्जा जुत्ती आपने ऐसे ही लिखा है जज्जा. ओके, सो यू कैन चेक इट. जी एक नूर, यू आर देयर? एक नूर जी. बेटा हु इज देयर? व्हाट्स योर नेम? टेल मी फर्स्ट. मैम अमरिंदर सिंह. हां जी बोलो बेटे.
मैम जो आपने रेड रेड कलर के वो वर्ड्स डाले हैं लेटर्स हैं उनको हमें सर्कल करना है बेटा. वैसे तो ये रेकॉग्नाइज द पिक्चर्स जो होता है कॉन्सेप्ट आपको कैसे आएगा, आपके आपको जब ये मैम कॉन्सेप्ट देंगे तो इसके सामने आपको पिक्चर के सामने वो लेटर अपने आप लिखना है. ठीक है, ये मैम ने एक्टिविटी करवाई है इसलिए मैम ने आपको ऑप्शंस दी हैं. ठीक है, बट जब आप कॉपी पे करते हो जहां आपको पेपर में ये कॉन्सेप्ट आएगा तब आपने सिंपल उसके सामने पिक्चर को रेकॉग्नाइज करके आपने उसके सामने लेटर लिखना है अपने आप. ठीक है, अपने आप वो लेटर लिखना है. ओके यस, सो वी हैव कंप्लीटेड दिस वर्क. जो आज का हमने टास्क सोचा था वी हैव कंप्लीटेड इट. सो स्टूडेंट्स मैम टुडे आई विल शेयर, लिसन बेटा लिसन, आई विल सॉल्व योर क्वेरीज लेटर ऑन. लिसन, एट 2:20 PM यू पीपल विल गेट वन गूगल फॉर्म एंड वन PDF फॉर प्रैक्टिस असाइनमेंट वन. ठीक है, आज पंजाबी की प्रैक्टिस असाइनमेंट वन आप रिसीव करोगे. फर्स्ट ऑफ ऑल यू पीपल हैव टू सॉल्व द गूगल फॉर्म. सबसे पहले आपने गूगल फॉर्म आपने अटेम्प्ट करना है. गूगल फॉर्म अटेम्प्ट जब होता है ना, जब आप सारे आंसर्स सबमिट करवा देते हो तो एक रिस्पॉन्स आता है आपको दैट योर रिस्पॉन्स हैज बीन रिकॉर्डेड. ठीक है, कि आपने वो अटेम्प्ट कर लिया है तब पता चलता है कि आपका सच में जो सबमिट हो गया है. ठीक है, और इसमें आपको व्यू स्क्योर भी हो जाएंगे, आपके आंसर्स जो राइट है रॉन्ग है कितने आंसर्स हैं कितने मार्क्स हैं वो आपको पता चल जाएगा. इट्स जस्ट फॉर प्रैक्टिस. ठीक है, ये हम कहीं पे नोट डाउन नहीं कर रहे हैं, बस आपकी प्रैक्टिस के लिए है. और जो PDF है वो आपने बेटे अपनी नोटबुक पे भी सॉल्व कर सकते हो. और अगर आपकी नोटबुक फिल हो गई है जब आपको लग रहा है कि नोटबुक पे नहीं सॉल्व करना, मम्मा आपको शीट पे बना के दे रहे हैं, तो आप शीट पे भी सॉल्व कर सकते हो. And no need to send that PDF to me. PDF आपने मैम को सेंड नहीं करना. मैम नेक्स्ट डे आपके साथ आंसर की शेयर करेंगे, तब आपने उसके साथ क्रॉस चेक कर लेने. ओके, दैट्स इट फॉर टुडेज़.